तोता, चलो हम एक आम का पेड़ लगाते हैं। कबूतर, हाँ, और इसकी देखभाल भी साथ करेंगे। तोता रोज पानी डालता है। एक दिन कबूतर पानी डालता है। सिर्फ 2 दिन में पेड़ बड़ा होकर आम देने लगता है। दोनों खुश होकर नाचते हैं। वाह, इतने सारे आम। रात को एक बड़ा सा गोरिल्ला आता है। धड़ाम, पेड़ को उखाड़कर फेंक देता है। सुबह तोता और कबूतर रोते हैं, अरे हमारा पेड़। कम से कम आप लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही दो।